तो कविता का शीर्षक है नाविक। नाविक चलते रहो जैसे चलती है नदी, नाविक बहते रहो जैसे बहती है नदी, नाविक मत थको जैसे नहीं थकती नदी, नाविक बहते बहते नदी बन जाओ। दूसरी कविता का शीर्षक है मणिकर्णिका। घाटों की नगरी काशी में आया, हर एक घाट को देखा, उनके विचारों से परिचित हुआ। घूमते घूमते शांत घाटों के घाट मणिकर्णिका घाट चला गया। वहाँ उठते हुए धुएं ने मुझे अपनी तरफ आकर्षित किया। उठती दुर्गंधों ने थोड़ा विचलित किया। मैं वहाँ गया और देखा लाशें। वहाँ लाशें कई थीं, कोई लाल, कोई सफ़ेद कफन में, कोई फूलों से लदी तो कोई धूप की महक से गमक रही थी। किसी लाश को घेर कर रोने वाले थे तो किसी के पास वो भी नहीं थे। जिस मुख में कभी कवर डाला गया था उसी में आज अग्नि डाली जा रही थी। किसी लाश को घेर कर हम अग्नि देंगे, हम अग्नि देंगे का शोर था तो किसी के पास डोम भी फटक नहीं रहा था। जिन लाशों का कोई अस्तित्व नहीं, जो अब मिट्टी थी, उसके लिए भी वहाँ भेदभाव देखा। पैसों के हेर फेर ने उन लाशों को भी नहीं बख्शा। मैं घबरा गया, आँखों से आंसू आ गया और जैसे ही आगे बढ़ना चाहा, मणिकर्णिका घाट मुझ पर हंसा और रोक कर बोला, क्यों तू जा रहा, क्यों तू जा रहा? जीवन के सत्य को देख भाग रहा। एक दिन यहीं आना, धुआं बन आकाश में उड़ जाना, धूल बन जमीन में मिल जाना, यही जीवन का सत्य। मैं जानता तू दशाश्वमेध जाना चाहता, वहाँ गंगा की आरती सुनेगा। कुछ चेहरों के साथ आँख मिचौली खेलेगा, वहाँ रौनक है, चमक है, कुछ दिनों की शानो शौकत है। जा जा चला जा, लेकिन तू मेरे पास फिर आएगा तब जब तेरा सब कुछ उस चमक में खो जाएगा। तीसरी कविता का शीर्षक है पगडंडी। घर के सामने से निकलने वाली पगडंडी पर माँ ने घूंघट में ही सही मुझे चलना सिखाया। पिताजी ने साइकिल सिखाई, बाबा ले जाते दूर खेत बगीचे उस पार, फिर लौट आते उसी पगडंडी से लेकर मुझको घर। बछड़ा सुबह सुबह दूध पीकर चला जाता, उसी पगडंडी को पकड़ दोपहर में आता 2-4 के साथ। अपनी माँ के कान में कुछ कहता, वह गर्दन हिलाती, कान फड़फड़ाती, जीभ से उसके माथे को चाटती। वह चला जाता, उसी पगडंडी को पकड़ शाम उसी पगडंडी से वापस आ, अपनी माँ के थन में मुँह डाल तेज से झटका मारता। दिन भर की सारी बातें पगडंडी की तरह बताता। पगडंडी पर नंगे पांव मेरे बस्ते को पकड़ बाबा मुझे पहुंचाते स्कूल। खेलता दौड़ता नंगे पांव, चींटियां अपने परिवार के साथ चलती, घास पगडंडी पर फैली रहती। नंगे पांव बाबा की अर्थी को लेकर इसी पगडंडी से पहुँचे थे गंगा तट। रोए थे इसी पगडंडी पर, चुप कराया इसी पगडंडी ने, तिनके चुनकर खिलाया इसी पगडंडी ने। आज पगडंडी पकड़ शहर चला आया, जहाँ कदम कदम पर चौराहे, तिराहे, 2 राहे, 5 रास्ते, सब कुछ है,
लेकिन पगडंडी नहीं है। चौथी मेरी कविता का शीर्षक है पीठ पर लदा भारी बस्ता। छोटा बच्चा पीठ पर लदा भारी बस्ता, मुट्ठी बंद भौहें तनी घर से निकल पड़ा, स्कूल चलो अभियान को सफल बनाने। पीछे पैंट के कई चकत्ती लगी, पेट में भी कल की लिट्टी पड़ी। नए जोश, नई सोच, नई उमंग के साथ भारत का भविष्य घर से निकल पड़ा है। घर से निकलते पीठ पर बस्ता लादते ही माँ की आँखों में एक सपना सहज ही आंसू बनकर टपक पड़ता। पिता की झुकती रीढ़ की हड्डी में नया बल पड़ता। नए जोश के साथ हर हकना हाथ में लेकर बोलते हैं, अजी सुनती हो छोटू स्कूल जा रहा पढ़ने, कुछ बना दो, दोपहर के लिए टिफिन लगा दो, मेरा खरमिटाओ रहने दो। माँ माथे का पसीना पोंछते हुए सब सुन रही, घर में कुछ नहीं जानते हुए भी हाड़ी पतीली में कुछ खोज रही। बरसात में बीन कर लाई उपलों को जबरदस्ती चूल्हे में ठूस रही। फूटे बर्तनों में बार बार परथन लगा रही, बेटे से पूछ रही, क्या बना दूं, क्या खाएगा। इस बीच अपने आंसुओं को पलकों में दबा सिसकियां भर रही। फटे आंचल को फैलाकर डीह बाबा से उसके लिए मन्नतें मांग रही। मेरी पांचवी कविता का शीर्षक है नया वर्ष। आ गया नया वर्ष, बधाई हो। आ गया नया वर्ष, बधाई हो। किडनी बेच बेटी की शादी की दुहाई हो। आ गया नया वर्ष, बधाई हो। कुहरे के धुंध साए में धरती सिकुड़ रही, माघ की ठंड में जिंदगी सिकुड़ रही। चारों तरफ कफन की दुहाई है, आ गया नया वर्ष, बधाई हो। आ गया नया वर्ष, बधाई हो। फट गए जूते के तल्ले, फट गए जूते के तल्ले कि अब इज्जत चुभ रही। फटे रुमाल में बार बार चकत्तियां लग रहीं। बच्चे की खुली आँखें कई दिनों से चूल्हा देख रहीं। आग अब जले तब जले की आस में आँखें खुली की खुली रह गईं। माँ की आँखें पथरा गईं, उसमें पानी नहीं खून बहता है। बेटा मर गया यह उसके लिए नया नहीं, क्योंकि यह हादसा पहले भी हो गया है। चारों तरफ कफन की दुहाई है, आ गया नया वर्ष, बधाई हो। आ गया नया वर्ष, बधाई हो। कुर्ते की थैली कब की फट गई, शाम को पत्नी कमाई पूछेगी। कुछ न मिलने पर फूटे नसीब को बार बार फोड़ेगी। बिना साया के पहने फटी साड़ी बार बार दिखाएगी। जिंदगी की वही पुरानी राग दुहाई दे रही। आ गया नया वर्ष, बधाई हो। आ गया नया वर्ष, बधाई हो।
आहटें आहटें आहटों से घबरा रहीं, परछाइयाँ देख परछाइयाँ छिप जा रहीं। आंसू की बूंदें गालों पे आके सूख जा रहीं। सुर्ख ओठों की हंसी, सुर्ख ओठों की हंसी न जाने कहाँ खो गई। नजरें नजरें कहीं भटक गईं, वर्षों से न जाने किसे तलाश रहीं कि हर तरफ एक तन्हाई है छाई। आ गया नया वर्ष बधाई, आ गया नया वर्ष बधाई। मेरी अगली कविता का शीर्षक है कुहरा। कुहरा, घना कुहरा, दूर तक कुछ नहीं, कुछ भी नहीं सच, लेकिन तुम दिखती हो उस घने कुहरे में मुझे चौराहे की पीली रोड लाइट की तरह, कांपती परछाई की तरह, ठिठुरे आसमां में बादल की चादर ओढ़े चाँद की तरह, पिल्ले की तरह कांपते हुए तुम दिख जाती हो। मैं तुम्हें पकड़ना चाहता हूँ, अपनी गोद में जकड़ना चाहता हूँ, बादलों के लोक से जमी पर उतारना चाहता हूँ, लेकिन डरता हूँ कि पकड़ते ही तुम कहीं फ्यूज न हो जाओ, हाथों में आते ही हाथों से छूट न जाओ, मुझे काट न लो। डरता हूँ कुहरा और तुमसे। मेरी अगली कविता है नदी और पुल। एक पुल ऐसा हो, एक पुल ऐसा हो जिसमें प्रेम का पावा हो, स्नेह की सरिया हो, दया ममता एकता समता को फेंट कर ढाला गया हो। पुल हिलता घूमता झूमता लचकदार हो, एक पुल ऐसा हो। पुल और नदी की दोस्ती हो, नदी में कोई डूबे तो नदी खुद तैर कर बचा ले, किनारे ले जाकर उसे सुखा दे, पुल का रास्ता बता दे। नदी का मन करे तो पुल पर दौड़ ले चल ले, कुछ पल ठहर कर बतिया ले पुल से, और पुल का मन करे तो नदी में तैर ले, उसके गहरे हृदय में उतर ले। रात में पुल जब मधुर गीत गाए, उस गीत को नदी अपने साथ बहा ले जाए और सींच दे सारे भूभाग को, उगा दे गीत संगीत प्रेम के वृक्ष और घास के हरे भरे मैदान। मेरी अगली कविता का शीर्षक है लखनपुर। हमारे गांव के खेदन के सिर पर छत नहीं है, हमारे गांव के खेदन के सिर पर छत नहीं है, और घूरन तो बिना चादर लिए कच्ची उम्र में ही शमशान की ओर कूच कर गया। बिरजू ने तो ताउम्र माघ की ठंड में घुटनों में सर छुपाकर गुजर बसर किया। बरसात में बारिश की बूंदें सीधे उसके सिर पर गिरती और वह अपने आंसुओं से भीगता और कांपता था। फिर भी न जाने क्यों लोग कहते हैं कि आसमान की छत बहुत बड़ी है और बादलों की चादर बहुत चौड़ी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है मोहिनी।
तू मोहिनी, माधुरी या मानसी, जब भी देखता एक भ्रम में पड़ जाता। हर बार तेरे नाम को भूलकर एक नया नाम क्यों सोचता। कोई परिचय नहीं, कोई बात नहीं, तेरा मुझसे कोई लगाव नहीं, फिर तुझे देखकर एक रिश्तों की डोर मैं क्यों बुनता। तेरी अनुपस्थिति मुझे बेचैन करती, तेरी आहट मुझे झकझोर देती, तेरी बातों को सुनकर मलयाचल की ठंडी हवा क्यों लगती। तू बसंत नहीं मैं जानता, तू कोयल नहीं तुझे मैं पहचानता, फिर तू क्यों एक बहार लगती, हर एक डाली पर बैठी मधुर तान छेड़ती। तू मधुशाला नहीं, हाला नहीं, साकी नहीं, प्याला नहीं, फिर यह नशा कैसा मधोसी छाई है क्यों। यह मस्ती का आलम मतवाला बनाया है क्यों। तू बदरी नहीं, काली घटा नहीं, सावन की रिमझिम फुहार नहीं, फिर भी मैं फिसल जाता, तेरे प्रेम की बारिश में भीग जाता। नदी के बीच धार में प्यासा ऐसे जैसे रेगिस्तान में, उम्र के बिल्कुल नए पड़ाव में, जिंदगी अब जीता बस इसी आस में, एक बार तू आ जा और कुछ नहीं अपना परिचय बता जा। मेरी अगली कविता का शीर्षक है सपना। एक सपना लाखन देखा था, एक सपना लाखन देखा था, पढ़ूंगा लिखूंगा फिर एक दिन PCS जे बन जाऊंगा। घर देखूंगा बाहर देखूंगा, शादी में लड़की एकदम चोखी लूँगा, गाड़ी में सफारी के नीचे बात नहीं करूँगा, नगद में 10-20 लाख कैश से काम चला लूँगा। कई आएंगे कई जाएंगे, शादी में जल्दबाजी नहीं करूँगा, घर बार लड़की को कई बार देखूँगा, ननिहाल तक उसके पता लगाऊँगा, चाहे कुछ हो जाए शादी तो गेटवे ऑफ इंडिया के सामने ताज में ही करूँगा। हनीमून के लिए सोचा नहीं, शादी के बाद उनके राय से विदेश के लिए रवाना हो जाऊँगा। बेचारा लाखन तैयारी के लिए इलाहाबाद आया, कुछ दिन तैयारी जोर शोर से किया, कुछ दिन बाद घर से पैसा जाना बंद हो गया, पिताजी का पत्र गया। प्रिय बेटा लाखन, सदा खुश रहो, हट्टे कट्टे हो, कुछ काम करो, तुमको पढ़ाने के लिए हमारे पास पैसे नहीं, बेरोजगार हो, कुछ रोजगार करो। घर में जवान बेटियां हैं, समाज हंसता है, उनकी शादी करनी है, दहेज के लिए बहुत सारा धन देना है। कहीं बर देखने जाओ तो 2 चक्के के नीचे बात नहीं, कहते हैं व्यवहार हमसे करो, पल्सर से नहीं। मेरी तो कमर महंगाई ने तोड़ दी, धान की अब की फसल अच्छी, पर इंद्र ने कृपा नहीं की। बेटा मैं ज़्यादा जिंदा नहीं रहूँगा, बस यही इच्छा, जीते जी बेटियों की शादी और मरने के पहले पोते का मुंह देख लूँ। उसके बाद घर बार किराने की दुकान तुमको ही देखनी है, खेती की चौमुख मेड़बंदी तुमको ही करवानी है, गेहूं की फसल अच्छी, मड़ाई में घर चले आना, शेष सब ठीक तुम्हारे पिताजी। बेचारा लाखन इलाहाबाद से घर आया, कुछ खेत बेच दिया बहन की शादी में, कुछ गिरवी रख दिया पिता की तिरही में, बचा कुचा चकबंदी में कट गया। अब किराना की दुकान पर बैठकर नमक तेल हल्दी मसाला बेचना, शाम को थका मादा घर आना, रूखा सूखा खाकर अपने बच्चे घुरहु को देखकर फिर एक सपना देखना।